वर्णौली की भूमि से एक वीर कहानी लाई हूँ, इतिहास की अमर कहानी सुनाने आई हूँ। भारत का एक सच्चा सपूत था जो वीरता का दूत, भारत का एक सच्चा सपूत था जो वीरता का दूत, उस महाराणा प्रताप की शौर्य कथा बताने आई हूँ। हुई वो माटी भी धन्य जहाँ महाराणा ने जन्म लिया, था वो रणभूमि का ऐसा वीर जिसका मुगलों ने भी था सम्मान किया। जब समग्र राजपूतों ने अकबर के सन्मुख मानी हार थी, तब राणा के हृदय में जल रही युद्ध की ललकार थी। मुगलों के अत्याचारों को देख हृदय उसका जलता था, बहनों के अपमान से राजपुताना खून उबलता था। चेतक पर होके सवार महाराणा करता था अपने शत्रुओं पर वार, राणा की ऊंची शान थी, बुराइयों को देख न रहती उसकी तलवार म्यान थी। वो अकेले ही युद्ध भूमि में 100 के बराबर था, वो अकेले युद्ध भूमि में 100 के बराबर था। महाराणा आज़ादी के लिए रहता आतुर था, अपनी मातृभूमि पर न चाहता वो किसी का अधिकार था। भीषण गर्जना के साथ वो करता अपने शत्रुओं से टकरार था। चेतक और राणा की अनोखी जोड़ी थी, राणा के इशारों पर चलती चेतक के चाबुक की डोरी थी। कर देता वो पल में सेना को ढेर था, कर देता वो पल में सेना को ढेर था। महाराणा मेवाड़ का एक शेर था, जीत कर पूरा हिंदुस्तान भी अकबर मेवाड़ को ना जीत पाया था। करके अथक प्रयास भी वो राणा को घुटनों पर ना ला पाया था। हल्दी घाटी के युद्ध को चलो करते हैं आज स्मरण, वहाँ के जोश भरे वातावरण का करते हैं आज मनोहर चित्रण। एक और मुगल सेना हथियारों से सुसज्जित थी, दूजी ओर राजपूतों की शक्ति उनके यश और जोश में निहित थी। मुगलों की तोपों के आगे राजपूतों की चौड़ी छाती थी, वीरों के खून से सनी अब भारत की माटी। ना मरने का भय था, ना सुख अब था गुलाम रहकर जीने में, अब तो बस आज़ादी की लौ धधक रही थी राणा के सीने में। देख भाइयों का बलिदान गरज उठा वो सम्रांगन में, चेतक को ले आगे बढ़ा वो आनन फानन में। दिखलाया उसने मुगलों को अपने तलवार की धार, दिखलाया उसने मुगलों को अपने तलवार की धार, किया उन पर सिंह सवार। चाहे जितनी चोटें खाई पर न किया आत्मसमर्पण, मातृभूमि को कर दिया अपना लहू अर्पण। राणा की शौर्य कथा सदियों से जन जन दोहराता है, राणा की शौर्य कथा सदियों से जन जन दोहराता है। उसके गौरवशाली इतिहास पर हर कोई इतराता है।